ये वीडियो दिखा रहा हूँ मैं आज। ये एडीएफ की डीएडीएफ की जो है वो रिबन जो है वो ख़राब हो गई थी, तो मैं इसको चेंज करूँगा। ठीक है ना, इसको चेंज करने का तरीका समझाता हूँ कैसे चेंज होता है। सबसे पहले जब भी खोलें ना तो इसको ब्लोर मार दें। यहाँ पे सेंसर वगैरह लगे हुए हैं, ये साफ़ कर दें। अच्छा, इसके अंदर मैं आपको खोल के ना ये पूरा यूनिट बाहर निकाल के दिखाता हूँ। इसकी शीशे की सफाई भी कैसे होती है वो भी साथ साथ हो जाएगी। ठीक है ना, रिबन तो चेंज करनी है, लेकिन रिबन के लिए शीशे तक नहीं जाना पड़ता। लेकिन ये अगर शीशा किसी को खोलना है तो वो भी साफ़ हो जाएगा। ये रिबन है, ठीक है ना।
अच्छा, ये डैमेज जो है उस तरफ से हुई है। अब आप जो है वो ये जैक निकालें। तो ये फर्स्ट टाइम आपको जो है ना ये काटना पड़ेगा, इसका लॉक है। अच्छा, ये रिबन हो गई। अब ये रिबन कैसे निकलेगी ये आप देख लें। अच्छा, ये यहाँ से सबसे पहले तो इसको बाहर निकालें इसके अंदर से। ठीक है। अच्छा, यहाँ पे ये जो है ना ऐसे घूम रही है, तो इसको प्यार प्यार से यहाँ से निकालें। वैसे तो ये ख़राब ही है, लेकिन फिर भी एहतियात से ऐसे बाहर निकाल ले। टेप लगा हुआ है ना इसमें, वो फंस रहा है। सही है, जैसे निकालेंगे वैसे ही लगेगी। फिर आप इसको ये जो रिबन दी हुई है ना, इसको थोड़ा सा ऊपर की तरफ उठाएं। तो ये खैर ये काम मैं गलती कर रहा हूँ, क्योंकि ये रिबन कट जाएगी। वैसे भी बड़ी सेंसिटिव रिबन है। इसको हाथ से ही मोड़ के इसे बाहर निकाल लें। ख़राब नहीं होती ये, क्योंकि ये कोटेड है, लेकिन फिर भी किसी चीज़ का जोर ना पड़े। देखें, ये ऐसे इसको बाहर निकालें। ये आ गई रिबन बाहर। देखें, ऐसे सीधी करके ना यहाँ से ये सुराख है, उससे ये बाहर निकालनी है जैसे आई थी। थोड़ा मुश्किल लगता है, लेकिन प्यार प्यार से करें इसको। और ये वाली रिबन के नीचे से ही इसको लेके आए, ताकि ये सही से बैठे पे। असल में एक हाथ से काम कर रहा हूँ, तो मुझे को मुश्किल हो रही है।
ठीक है, ये आ गई ऐसे, और ये ऐसे ही अंदर जैक में लगेगी यहाँ पे। बहरहाल अब इसको तो फिट करें। ये असल में अक्सर ये रिबन मैंने इसलिए चेंज करके बताई है क्योंकि ये रिबन जो है अक्सर लोगों से लगाने में टूट जाता है, इसका जैक ख़राब हो जाता है या नीचे स्कैनर कार्ड का जैक ख़राब हो जाता है, तो इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है और ये तब्दील करना पड़ता है या ख़राब हो जाती है फिर ये। ठीक है जी, ये दोनों यहाँ पे आ गई है और इसको लगाना है, लेकिन पहले मैं स्कैनर खोलूँगा, उसको साफ़ करूँगा, फिर उसके बाद इसको वाइंड अप करूँगा। फिर देखें ये रिबन का क्या हाल हुआ था, ये उखड़ गया था, फिर इसकी पिनें आगे से टूट गई थी। ये मैंने इसको काट के कोशिश की थी चलाने की, लेकिन नहीं चली है। अच्छा जी, पहले तो सबसे पहला काम करें, ये वाला गियर बाहर आराम से प्यार मोहब्बत से बाहर निकाल लें। ठीक है, इसका लॉक है ऊपर, लॉक पुश करें और ऐसे आराम से बाहर कर लें। ठीक है ना, मैं ज़रा इसको प्यार से निकाल लूँ क्योंकि ये मोबाइल हाथ में गिर ना जाए अंदर। ये गिर गया तो फिर रेडियो पलटी करना पड़ेगा। ठीक है, ये गियर है। ठीक है, अच्छा इधर एक बेरिंग भी लगा हुआ है इसके पीछे, इसको भी एहतियात से रॉड बाहर निकालिएगा ताकि ये बेरिंग वहीं लगा रहे। ठीक है ना, अगर ये बेरिंग भी गिर गया तो फिर ढूंढते रहेंगे, फिर निकालते रहेंगे उसको। इधर एक लॉक है आगे पीछे, ये दोनों बाहर निकालें, प्लास्टिक के लॉक है। आराम से इसको भी बाहर निकाल लें और इधर वाले को भी बाहर निकाल लें। ये हो गया बाहर। ठीक है, ऐसे ये भी आ गया बाहर। ये रॉड ये बेरिंग अंदर ही फंसा दें ताकि लगाने में आसानी हो। ठीक है, ये रॉड आ गई बाहर। अब आपने जो है ये खोलना है, एक स्क्रू, एक हम खोल चुके हैं। अब आ जाओ, इसको ऊपर उठा के और ये बाहर निकाल लें। ठीक है, ये आ गया आपका स्कैनर यूनिट। अब आपको इसको बताता हूँ कि इसको साफ़ कैसे करना है, क्योंकि स्कैनर में अक्सर इस पर लाइन आती है तो लोग परेशान होते हैं। ये साफ़ करते हैं लेकिन नहीं होता वो, अंदर से जब तक साफ़ नहीं करेंगे तो नहीं जाएगा वो। अच्छा, ये जो है ना, इसके साइडों में दो लॉक हैं, ये आपने खोलना है। अच्छा, उसको खोलने से एहतियात कीजिएगा, उल्टी तरफ नहीं खींचिएगा वरना स्प्रिंग निकल के भाग जाएगा। ये आ गया लॉक। ठीक है, ये स्प्रिंग के साथ ये बाहर आ गए दोनों। ठीक है, अब आपने इसको उठाना है ऐसे पलट के और शीशे साफ कर लें। अंदर तक जो है ना कपड़ा घुमा दे।
ताकि ये जो है ना मिट्टी वट्टी होगी, डस्ट होगी तो वो साफ़ हो जाए। ठीक है, इसको भी अंदर से साफ़ करें। चलिए अब इसको वापस लगाना है। तो इसका ये है भाई कि ये स्प्रिंग और ये अंदर डालना है। ठीक है, इसका एक कट है, वो कट के ऊपर ये अंदर जाएगा। ठीक है ना, और बैठेगा। ये देखें, ये कट पे जाके बैठ गया है। सही है। ऐसे अब पीछे से आप लॉक लगा दें। सही है, लगा दी दोनों मैंने, स्प्रिंग और ये। अब इसको साफ़ कर दिया पूरा, अब इसको फिट करते हैं। चलिए अब ये इसको फिट करते हैं। ये दोनों लग गई हैं। ठीक है, बाकी जैक लगाते हैं। ये पट्टी ऊपर लगा दिए और ये स्क्रू उसका फिट हो गया। ठीक है, अब ये जैक रह गया, इसकी कंसोलिंग कर लें जहाँ से ये आया है। वहीं से इसको डाल के
अच्छा, ये एहतियात से लगाना भाई, ये जो है ना बैरिंग अंदर ना गिर जाए। देख रहे हो ये बाहर की तरफ आ गया है, मैं ज़रा इसको होल्ड करता हूँ। ठीक है, ये 2 लॉक आगे पीछे लगा दिए। अब जो है वो गियर बैठाना है। इसको मुंह सीधा रख के ना, और फिर एक लॉक इधर का आगे का रह गया है, वो मैंने गियर पहले लगा दिया। उसको भी फिट करते हैं। बड़ा एहतियात वाला काम है ये, और बहुत टाइम लेता है ये काम। साला कुछ चीज़ गिर गया अंदर तो एक अलग मुसीबत है। चलिए, ये हो गया फिट, स्कैनर भी साफ़ हो गया, रिबन भी लगा दिए हमने, और अब इसको फाइनल कवर लगाते हैं। चलिए, अब आ गए भाई ये फिटिंग पे, ख़त्म हो गई। ये केबल लगानी है। अच्छा जी, ये देखें, ये जो केबल है ना, ये बिल्कुल लगती कैसे मैं आपको बताऊँ। ये पहले तो लॉक खोले, सही है, लॉक ऐसे नीचे होता है, ये इसको ऊपर करे प्यार मोहब्बत से, सही है। और ये रिबन जो है ना, ऐसे ही बिल्कुल आगे की तरफ जाके इसका मुंह आगे करके, सही है, और क्योंकि ये ख़राब ही लगाने में होती है। ये देखें, ये अब मैंने इसको ओपन किया, अब ये स्ट्रेट बिल्कुल गई है। ये देख रहे हैं, ऐसे बिल्कुल स्ट्रेट जाएगी ये सही है। अब ये स्ट्रेट गई है। अब ये आप प्यार से इसका लॉक बंद कर दें। लॉक के साथ ज़्यादा ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं करिएगा, वरना ये टूट जाएगा, ठीक है ना। ये हो गया बंद, और ये हो गई रिबन लग गई, ठीक है ना। लॉक बहुत नाजुक है, ये प्लास्टिक का लॉक है, साइडें इसकी है। अगर ये लॉक टूट गया ना, तो ये कार्ड बेकार हो जाता है, किसी काम का नहीं रहेगा, ये रिबन लगेगी ही नहीं। ये लॉक का एहतियात करें, और ये रिबन बिल्कुल स्ट्रेट बिठाएं। टेढ़ी मेढ़ी करके बिठाएंगे तो उसके जो दांत हैं वो ख़राब हो जाएंगे, ठीक है ना। ये हो गया।
ये इसके स्क्रू हैं। एक मिनट, ये इसकी पट्टी ऊपर से लगेगी, ये तो मैंने लगाई नहीं। ये रही, ये लोग दिए हैं इसके, ये इसी खांचे में जाके बिल्कुल स्ट्रेट बैठेगी। ये हो गया हजरत। अब आ जाओ आप कवर के ऊपर। अच्छा जी, ये कवर आ गया इसका, ठीक है। ये पहले आगे से इसको बिठाएं अंदर, ठीक है, ये बैठ गया। अब ये इसके ऊपर चढ़ के आराम से आएगा। ये कवर हो गया इसका बंद, ठीक है। ठीक है सर, ये स्क्रू भी लग गए इसके और ये हो गई है रेडी। अब इसको चेक करते हैं, ठीक है ना। बाकी ये कि ये केबल लगाने का मैंने आपको तरीका समझा दिया था जैसे था, और स्कैनर साफ़ करने का, ठीक है। अब मैं इसको ज़रा तसल्ली से चेक करता हूँ।